हेलो गाइस, देखिए हमारे राम भैया फ़ोन को अपडेट भी करते हैं और फ़ोन का सारा सिस्टम भी समझे हुए हैं। आज फ़ोन को चेक कर रहे हैं। अब मैनेजर हमारे पुरुष भैया हैं। और राम भैया से अगर किसी को संपर्क करें फ़ोन बनाने के लिए तो आके ग्राउंड में बनवा सकते हैं। ये हमारा बच्चा जेल और ये भैया का फ़ोन बना रहे हैं। और यूज़र नेम बता दे, बदनाम राजा है यूज़र नेम। इंस्टा आईडी में भी आप कांटेक्ट कर सकते हैं इनको, और रोड में भी कहीं भी देखिए संपर्क करें जल्दी से जल्दी फ़ोन बनाने के लिए। बन गया भैया? छोड़ दे।